Hello everyone, welcome to Easy Notes of Bio. I hope you are all good. आप सोचते होगे कि हमने बहुत सारे वीडियोस एनिमल बिहेवियर के रिलेटेड कर दिए हैं, लेकिन इसका इंट्रोडक्शन हमें नहीं पता, लाइक व्हाट इज़ इथोलॉजी नहीं पता, इसकी सिग्निफिकेंस क्या है. ठीक है, सो ये आपका इंट्रोडक्टरी वीडियो रहता है फॉर एनिमल बिहेवियर. इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कि इथोलॉजी क्या होता है, इसकी ओरिजिन ऑफ द टर्म, सिग्निफिकेंस क्या है इथोलॉजी की, एंड इथोग्राम हम डिस्कस करते हैं. अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए, यू कैन contact me on the email which will be given on the screen. First of all, let me tell you, if you are new here, make sure to subscribe, like और शेयर भी कर दीजिएगा. और अगर आपको एनिमल बिहेवियर की बुक जो कि बाय डॉक्टर वी.के. अग्रवाल एस चंद पब्लिकेशंस है, इसको बाय करना है, आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो वाया द सेम ईमेल दैट इज गिवन ऑन द स्क्रीन. बाकी इसमें इंडेक्स क्या रहता है या कंटेंट्स क्या रहते हैं वो ऑलरेडी आपको शॉर्ट वीडियो में मिल जाएगा. इफ़ यू वांट आप उसको देख भी सकते हैं. नाउ विदाउट फर्दर वेस्टिंग टाइम, लेट्स स्टार्ट. इथोलॉजी. इथोलॉजी क्या होता है? इट इज़ अ स्टडी ऑफ एनिमल बिहेवियर. अब इथोलॉजी की डेफिनेशन क्या रहती है? इथोलॉजी इज अ ब्रांच ऑफ बायोलॉजी दैट डील्स विद द साइंटिफिक स्टडी ऑफ एनिमल बिहेवियर, especially in their natural environment. Simply, it's a branch of biology dealing with the scientific study of animal behavior. इसमें हम क्या करते हैं? इसमें हम एनिमल्स के बिहेवियर को देखते हैं इन देयर नेचुरल एनवायरनमेंट. इट फोकसेस ऑन हाउ एनिमल्स बिहेव इन द वाइल्ड. अक्सर एनिमल्स वाइल्ड में होते हैं रादर देन इन आर्टिफिशियल लैब कंडीशंस. इट्स ऑल्सो कॉल्ड बिहेवियरल बायोलॉजी. इथोलॉजी का दूसरा नाम बिहेवियर बायोलॉजी है. अब ओरिजिन क्या है इस टर्म का? ओरिजिन ऑफ द टर्म इथोलॉजी. The term ethology comes from the Greek word ethos and logos. Ethos का मतलब होता है character, logos means study. It was introduced by Isidore Joffre. इसको इस साइंटिस्ट ने इंट्रोड्यूस करवाया था. The term animal behavior came into existence by Wheeler in 1902. एनिमल बिहेवियर टर्म जो है इसको व्हीलर ने दिया था. कब? इन 1902. अब सिग्निफिकेंस क्या रहती है एथोलॉजी की, मतलब इसकी इम्पोर्टेंस क्या रहती है? पहला ही है कंजर्वेशन ऑफ एनिमल्स. हेल्प्स अस अंडरस्टैंड एनिमल्स बेटर. इससे हम एक एनिमल को अंडरस्टैंड करते हैं, उसके बिहेवियर को अंडरस्टैंड करते हैं, विच लीड्स टू बेटर प्रोटेक्शन प्लान्स. एग्जाम्पल, प्रोटेक्टिंग एंडेंजर्ड स्पीशीज. अंडरस्टैंडिंग एवोल्यूशन एंड एडाप्टेशन shows how behaviors evolve. इससे हम बिहेवियर की स्टडी करते हैं कि कैसे वो इवॉल्व होता है टू हेल्प सर्वाइवल. एग्जाम्पल, केमोफ्लाज, माइग्रेशन, एनिमल वेलफेयर. इथोलॉजी हेल्प्स इम्प्रूव लिविंग कंडीशंस. इससे हम इम्प्रूव कर सकते हैं लिविंग कंडीशंस ऑफ एनिमल्स, प्रिवेंट स्ट्रेस एंड क्रुएलिटी. फोर्थ सिग्निफिकेंस इज मॉनिटरिंग एनिमल हेल्थ. चेंज इन बिहेवियर कैन इंडिकेट इलनेस. अगर कोई एनिमल बिहेवियर में चेंज दिखाएगा तो वो इंडिकेट कर सकता है कि इसको इलनेस है. ठीक है, अगर कोई एनिमल है वो रेस्टलेसनेस शो करेगा तो डॉक्टर को पता चलेगा कि भाई इसको कुछ मसले चल रहे हैं, ये ठीक नहीं है. सो चेंज इन बिहेवियर कैन इंडिकेट इलनेस. यूजफुल इन वेटरनरी साइंस. साइंटिफिक रिसर्च. इट हेल्प्स इन अंडरस्टैंडिंग ह्यूमन बिहेवियर टू. कंपैरेटिव स्टडी करते हैं इससे इथोलॉजी से कंपैरेटिव स्टडी करते हैं. ब्रीडिंग प्रोग्राम्स हेल्प्स इम्प्रूव रिप्रोडक्शन सक्सेस इन एंडेंजर्ड स्पीशीज. अंडरस्टैंडिंग इंटरेक्शन स्टडीज हाउ एनिमल्स इंटरेक्ट विद ईच अदर. सिंपली अगर कोई इथोलॉजी या स्टडी करता है एनिमल बिहेवियर की, उसको ये पता चलेगा कि एनिमल्स कैसे इंटरेक्ट करते हैं एक दूसरे के साथ, कैसे इंटरेक्ट करते हैं एनवायरनमेंट के साथ. नाउ इज इथोग्राम. Ethogram is a complete and detailed list of behaviors shown by an animal species. Ethogram में क्या दिया जाता है? कंप्लीट और डिटेल्ड लिस्ट दिया जाता है बिहेवियर्स का दैट आर शोन बाय एनिमल. ठीक है. स्टेप्स टू क्रिएट एन इथोग्राम. पहला ही आता है ऑब्जर्वेशन. हम एक एनिमल को
केयरफुली वॉच करते हैं, उसको देखते हैं, ऑब्जर्व करते हैं इन इट्स नेचुरल हैबिटेट। फिर डिस्क्रिप्शन लिखते हैं, राइट डाउन ईच बिहेवियर क्लियरली, एग्जाम्पल ईटिंग, ग्रूमिंग, फाइटिंग, स्लीपिंग। क्लासिफिकेशन, ऑर्गेनाइज बिहेवियर्स इनटू कैटेगरीज, फिर इसको कैटेगरीज में ऑर्गेनाइज किया जाता है। आपको बेटर समझ में आएगा विद एग्जाम्पल्स, सो लेट मी शो यू सम एग्जाम्पल्स। ये है एग्जाम्पल ऑफ एन इथोग्राम। इधर हम डॉग का लेते हैं, यहाँ से है बिहेवियर टाइप और यहाँ से डिस्क्रिप्शन। बिहेवियर टाइप में फीडिंग, सोशल, एग्रेसिव, रेस्टिंग, ग्रूमिंग, मतलब फीडिंग क्या करता है, डिस्क्रिप्शन में लिखते हैं कि ये क्या फीड करता है, ये खाना खाता है, ईटिंग फूड। सोशल बिहेवियर क्या है, इट्स वैगिंग इट्स टेल, ठीक है। एग्रेसिव क्या है, एग्रेसिवनेस कहाँ से शो करता है, ग्राउलिंग, ठीक है, ग्राउल करता है। रेस्टिंग, रेस्ट कैसे करता है, स्लीप करके, स्लीपिंग। ग्रूमिंग कैसे करता है, बाय लिकिंग बॉडी। ये एक ऑर्गेनाइज्ड इथोग्राम की एग्जाम्पल है। ऐसे ही चार्ट बनाया जाता है, यहाँ पे फीडिंग, सोशल, मूवमेंट। फीडिंग में ईटिंग, ड्रिंकिंग, सोशल में वैगिंग टेल, बार्किंग, मूवमेंट में कैन शो रनिंग और वॉकिंग। So this was all about today's lecture. I hope you guys enjoyed it. आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपको कहीं पे भी confusion है, you can comment down below and show your support by subscribing to this channel ताकि आपको quality content मिल जाए. So this is it. Thank you very much.